हाय दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपके बीच उपस्थित हुआ हूँ नई दवा लेकर के दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ आप भी इस मौसम में अच्छे होंगे। खांसियों का मौसम चल रहा है दोस्तों, तो आज मैं एक खांसी की नई दवा लेके आया हूँ, डाइफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड, जो कि खांसी की बहुत ही असरकारक दवा है दोस्तों। कफ्ट्रिल ड्री के नाम से ये दवा मार्केट में उपस्थित है। आप इसको किसी भी मेडिकल स्टोर से लीजिए और एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल दोपहर, एक कैप्सूल रात में लीजिए। सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो, किसी भी खांसी में ये बहुत अच्छा काम करता है दोस्तों। गर्म पानी से इसको लीजिए।